हेलो फ्रेंड्स, आज हम बेसन का, हमारे पंजाबियों में बोलते हैं बेसन की लीटी। पर ये हमारे गले के लिए और ज़ुकाम के लिए बहुत अच्छी होती है। तो हम शुरू करते हैं कैसे बनाएंगे। ये देखिए, मैंने बेसन लिया, 1 कप दूध लिया, आधा कटोरी घी लिया है, चीनी ली है आधी कटोरी। और आओ अब हम शुरू करते हैं। पैन में घी डाल देंगे, दो स्पून लेंगे हम बेसन। हो गया दूसरा, ये इनको बेसन को अच्छी तरह भूनेंगे। और ये जो हमने 1 कप दूध लिया था, इस पैन में डाल लेंगे और ये चीनी भी डाल लेंगे और इसको दूध में अच्छी तरह पिघला लेंगे। गैस पे रख के गर्म कर लेंगे ताकि हमारी जो चीनी है घुल जाए दूध में। तब तक हम ये बेसन भूनते हैं। देखिए फ्रेंड, बेसन हमारा काफ़ी भून चुका है। अब जो हमने ये दूध में चीनी मिलाई थी, ये मेल्ट हो गया है। अब ये इसमें डाल देंगे, धीरे धीरे डालेंगे और साथ में चलाते जाएंगे। गैस बंद कर देंगे। तो देखिए, ये हमारी तैयार है। थोड़ा सा ऊपर से हम ड्राई फ्रूट डाल देंगे। अगर आपको प्लेन पसंद है तो आप प्लेन ऐसे ही खा सकते हैं, तब भी अच्छी लगेगी। ड्राई फ्रूट के साथ भी अच्छी लगती है। ये हमारी बनके तैयार है। आप भी बनाना, ये वैसे भी खा सकते हैं। आप भी एक बार बना के देखना तो आपको अच्छी लगेगी। तो अच्छी लगे तो मुझे बताना, लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सपोर्ट करना। बाय बाय, अगली रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे। फ्रेंड्स, ये हमारी रेसिपी बनके तैयार है।